गर्म हो जाता है। जिस तरह हमारा लैपटॉप चलते गर्म हो जाता है ना, उस तरह हमारा दिमाग पूरे दिन काम करते थक जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ, आप भी मुसलमान हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमाई शैतान की तरफ से होती है। अगर तुम में से किसी को जुमाई आए तो उसे चाहिए वो जुमाई को रोके, क्योंकि जब इंसान जुमाई लेता है तो शैतान खुश होता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें और सब्सक्राइब भी कर दें। जे ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਏ ਲਾਈਕ कर दो और सब्सक्राइब भी कर दो।